तो फ्रेंड्स आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं कि हेल्थ प्रोडक्ट, और इस प्रोडक्ट को मैंने परचेज किया अमेजन से। तो चलिए जल्दी से इस पैकेट को खोलकर अपने प्रोडक्ट को बाहर निकाल लेते हैं। मल्टी स्ट्रिप फॉर स्लीप। अगर आपको नींद की प्रॉब्लम है और आप रात में अच्छे से नींद पूरा नहीं कर पाते हैं, के लिए काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। मैं आपको रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ, बट आप इस प्रोडक्ट को यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर टोटल 30 टैबलेट्स दिया गया है और इसका प्राइस आप यहाँ पर देख सकते हैं। इस बॉक्स के पीछे यहाँ देख सकते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स मेंशन किया गया है। स्लीपिंग प्रॉब्लम है तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं, ये आपको अच्छी नींद लेने में हेल्प कर सकता है। तो चलिए हम लोग बॉक्स को खोलकर आपको दिखा देते हैं इसके अंदर का प्रोडक्ट।